ओके गेट ऑन कीजिएगा प्लीज, पूरे पीछे को झुक जाए, वीडियो को हेलो करो इधर। साहिल जी क्या करेंगे अब? ओके गेट फॉरवर्ड, फॉरवर्ड फॉरवर्ड हार्ड फॉरवर्ड। ओके स्टॉप। तो पता लगा ओके गेट आउट अंदर बैठो। हेलमेट पीछे करो, हेलो हेलमेट थोड़ा पीछे पीछे करो। ओके वापिस आ जाओ। चलो गाड़ी आने कर अंदर बैठ जाओ, पूरा पीछे बैठो, फिर अपनी साइड उनकी तरह बैठो ना, जैसे वो बैठे ऐसे बैठो। ओके हेलो करो वीडियो को यो। ऊपर आ जाओ। थोड़ा भी आराम से बैठो, थोड़ा पीछे जाओ। ओके वीडियो को बाय बाय करो। रस्सी पकड़ के बैठो दोस्त, मजेदार Jauh kira langsung ya, jauh kira langsung ya ना। थोड़ा ऐसे ही करके कैमरा डाउन करा दो, वैसे ही ना लगी है ठीक है। Hey,
ने ऋतिक रोशन का कृष्ण मूवी देखा हुआ है? इसमें जो मछली पकड़ता ना, ये वाला पॉइंट है वो। आपने नहीं पकड़ना, ठीक है ना? आपने खाली गेट डाउन होना है। पानी दो, पानी दो। अंदर हरा पानी तू भी हंसी भी नौवा बंदा इस पर पाना होता है। वाह बेचान। ओके चलो गेट डाउन करो, पूरा झुक जाओ आराम से, वापिस नहीं आना, ठीक है? दोनों 90 डिग्री। पूरा झुक जाओ। गेट बैक, वापिस आ जाओ। चलिए ओके, अभी आपका सफर आधा भी नहीं हुआ, अभी और आगे चलना। हेलो, बहुत बढ़िया हम आपके साथ हैं। क्या हाल है? पूरे मजे में? इधर देखिए वीडियो, इधर फ्रंट कट में चलना दोस्तों, आप फ्रंट में नहीं चलना, ठीक है? इसका वीडियो देखो कैसे आता है, आप चेक करो, दिख रहा ना? हाँ वाइट एंगल में रहता है, इसका फोटोग्राफी अलग हो। अच्छा हाँ कैट नहीं समझ गए ना? बहुत बढ़िया है। सर नाम की है सर? मेरा नाम वीरे जगदीश है। जगदीश ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸਰ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ कौन है? मैं क्या कुछ बोलते हैं आपके भाई पत्थर में चोट लगे तो क्या करेंगे? निकालने को कोई दिक्कत नहीं है, पर पत्थर कहाँ पे वो मेरे को भी मालूम नहीं। साइड आ जाओ दोस्त, और साइड में आप बीच में आ जाओ। दोनों से बीच में रस्सी पकड़ो, सीधा बैठो।
कैसा रहा फिर राइड? अच्छा रहा? फुल एंजॉयमेंट? इमर बैठ। ये लो आप उनका वीडियो बनाओ, सिंगल वीडियो उनका वीडियो बनाओ बस। ਹੈਲੋ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਸਰ ਜੀ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗਾਈਡ ਕੀਤਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫੁੱਲ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਥੈਂਕਸ ਫੁੱਲ ਜਗਦੀਸ਼ ਸਰ। अखिलेश हाँ जी सर, हम हैं अखिलेश कुमार। अरे सारे बहुत एंजॉय कर रहे हैं। जगदीश सर का बहुत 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 थैंक क्या यू। बोलिएगा? थोड़ा से घूम जाओ ना। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਕਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਵੀ बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके, फर्स्ट टाइम था, बहुत ਤੇ अच्छा ਸਾਡੇ था। ਜਗਦੀਸ਼ ਸਰ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੋ। ये थैंक यू सर, आपने बहुत अच्छा गाइड किया, थैंक यू सो मच, बहुत मजा आ रहा है। बहुत मजा आया, थैंक यू सर, थैंक ओके, यू। फुल एंजॉयमेंट। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। इसमें क्या रहता है ना, देखो आप लोग राफ्टिंग करते हैं, बिल्कुल। कहीं पे मैं रैपिड जाता हूँ, वहाँ पे वीडियो ब्लैक आता है, तो कहीं पे आपका लाइट आएगा ना, फोटो स्टूडियो की तरह वीडियो सेम नहीं रहता। दूसरी बात है वाइट एंगल में रहता, आगे पीछे का पूरा व्यू। अंदर बैठ जाओ सब, देखो वो कैसे बैठे, ऐसे बैठ जाओ, दिख रहे हैं ना, ऐसे बैठ जाओ अंदर, सारे अंदर बैठ जाओ। ओके, हेला कीजिए यो, ये आपका स्पेशल क्लिप बनेगा, ठीक है? हाँ जी, रास्ता मालूम है ना कहाँ से जाना है? भूल तो नहीं जाएंगे बीच में?